शेयर स्क्रीन, शेयर। ओके सो वी वर हियर, रेजोल्यूशन। ओके नाउ रेजोल्यूशन इज इक्वली इम्पॉर्टेंट। आप आजकल तो इवन इन फोन्स यू नो वी हैव 4K रिकॉर्डिंग्स। ओके रिसेंटली आई बॉट नोट अल्ट्रा 10, इट हैज 8K रिकॉर्डिंग, यू नो 8K। इवन माई डी एस एल आर 5D Mark IV डजंट नॉट हैव 8K, दैट हैज ओनली 4K। सो मोस्ट ऑफ द रिसेंट फोन्स हैव गॉट 4K. 4K, see this is huge, full HD is this size, full HD is more than enough. Okay, so, but I will suggest all of you to record all your videos in 4K. Reason being, if you go wrong in your framing, okay, I can rearrange the framing. I have lot of scope. Okay, but there you have to go little, headroom should be more. You have to use a little wider. You can go little wider. So I can use, for example, if your head is here and you have utilized, finished all the spaces, all the, breathing rooms from your frame, then you cannot do anything. But if you have used some space, I can rearrange, reframe your while doing the post-production. I can rearrange, I can play around without losing, compromising on the quality. Some people use 1080p only, okay, and they send a very bad framing. Then I have to rearrange, and if I have to enlarge the framing, then you lose the resolution, the quality goes down. Okay, so when you're using 1080, you have to be 100% sure that you don't go wrong in your framing. It should be perfect. 4K, you can make some mistakes which can be altered later. For example, this is 4K, this big, this is full HD. Full HD is good enough. You have sent your video Full HD in TV, you can view it in a very nice resolution. Okay, and if you have done sent in 4K, that gives you that liberty to alter your framing. For example, see, this is 4K. So if I have to take out this part, I can easily take out. You see this box? Yes. Okay. Yes. So provided you have given me 4K video. Maybe you have sent me the video like this, but I don't want to show everything in our videos. I want to show only this part. Your subject, your mic is here, and a little bit background. So I can take out from 4K. If you give me full HD, this only, and if something is wrong, I cannot do anything. We have to go with what you have sent. Now it comes to distortion. I repeatedly keep urging people not to use selfie camera. You know why? Because our eye standard जो उसका जो पैरामीटर होते हैं 50 mm लेंस होता है हमारी आँख में. ओके 50 mm इज वेरी क्लोज टू वॉट आर आई सीज. बट सेल्फी कैमराज आर वेरी वाइड एंगल कैमराज, दे डिस्टॉर्ट यू बिग टाइम. यू डोंट नो वॉट इज हैपनिंग टू योर फेस, यू नो, बिकॉज हमारा जो दिमाग है, दिमाग में हमारी जो शक्ल है वो ऑलरेडी कैलिब्रेटेड है, तो हमको वही दिखती है. वी आर नॉट एबल टू सी द डिस्टॉर्शन. सो द माइंड इज वेरी वेरी ट्रिकी. सी सेम पर्सन, दिस इज फ्रॉम सेल्फी. सी व्हाट हैपेंस इज नोज, नॉस्ट्रिल्स, एवरीथिंग गोज फॉर अ टॉस. एंड इफ यू यूज द 50 mm लेंस, दिस इज वेरी क्लोज टू व्हाट यू आर. सो दैट्स व्हाई आई ऑलवेज व्हाई आई टेल यू to use the rear camera is this. Okay, but still some people use the selfie camera. Okay, and they keep the camera very close to their face, and that too down. So that framing is very uninviting. It is not pleasing. Your song might be good, but overall presentation is not good for you. I mean, people will not know what is happening, what is wrong. But even the good music is there, that will also not help. Okay, they tend to not, appreciate, they will not get into these detailings, what went wrong. Maybe they will not like even your music also, because they are seeing some visual distortion. Okay, the taste is in the eyes. आप कितना भी अच्छा खाना किसी को सर्व कर रहे हैं, अगर वो दिखने में अच्छा नहीं है तो दिमाग ने एक्सेप्ट कर लिया ये खाना अच्छा नहीं है. Though the taste is good, terrific taste, but mind ने तो एक्सेप्ट कर लिया कि ये तो अच्छा नहीं दिख रहा है,
प्रेजेंटेशन इज नॉट गुड। और इसमें तो ये उल्टा हो रहा है, मतलब आप इतने अच्छे दिख रहे हो, आप यू आर नॉट लाइक दिस, यू आर लाइक दिस, बट दिस इज हाउ यू आर सर्विंग योर सेल्फ। ओके, नेवर यूज सेल्फी कैमरा एंड क्लोज टू योर सेल्फ, यूज रियर कैमरा, टेक समबडीज हेल्प, पुट एट ए आई लेवल सो द डिस्टॉर्शन शुड नॉट हैपन। थैंक यू, हो गया। आई थॉट देर वर मोर स्लाइड्स। ओके, आई डिड नॉट गेट। ओके, या सो दीज आर, It's all right. I know you can ask questions. सो बेसिकली आई ट्राई टू यूज फ्यू पॉइंट्स विच आर वेरी वैलिड एंड रेलिवेंट टू आर काइंड ऑफ यू नो रिक्वायरमेंट। सो दैट्स वाई देर आर टू मैनी थिंग्स, बट आई डिड नॉट गेट टाइम बिकॉज ये सब इंटरनेट से मुझे इमेज निकालने में, इसमें भी काफ़ी सुबह टाइम निकल गया मेरा, दो आई वॉन्टेड टू डू मोर, बट मे बी इन नेक्स्ट सेशन इनशाला आई एड मोर थिंग्स टू इट। तो मगर रिलेटिवली विच इज़ रेलेवेंट टू अवर काइंड ऑफ रिक्वायरमेंट, अदरवाइज दिस इज फोटोग्राफी एंड वीडियोग्राफी इज टू वास्ट। आई एम वर्किंग इन दिस फील्ड फॉर द पास्ट 25 ईयर्स, बट स्टिल आई एम लर्निंग एवरीथिंग न्यू, सो दैट इज़ अनलिमिटेड। नॉट ओनली दिस फील्ड, क्रिएटिविटी में कोई भी फील्ड है वो नेवर एंडिंग है, यू नो। तो दैट्स प्रेटी मच ऑफ इट। अब प्लीज गो अहेड, योर क्वेश्चंस, कुछ भी सवाल है ओके, तो। आई विल आस्क वन क्वेश्चन। जी ये घर का सेटअप में जो हम वीडियो लेते हैं, जी यू वांट एनी पर्टिकुलर बैकग्राउंड, मतलब पीछे कुछ कपड़ा डालना है या ऐसा, या घर का सेटिंग चलेगा? कुछ भी चलेगा, आप अपना कंपोजिशन बनाइए, यू नो, बट व्हाट यू डोंट हैव टू डू, जैसे अभी आप बैठे हैं, आपका कैमरा रखा हुआ है ना, ये इसमें तो ठीक हाँ, है, वैसा नहीं। इसमें ठीक है, आप देख रहे हैं आपका कैमरा थोड़ा नीचे है, आपके कटिंग, ये हमने पहले भी डिस्कस किया था शायद, तो करेक्ट डेजावू करेक्ट वाला फील आ रहा है, तो यस, ये वाला है ना, अभी मीटिंग में तो ठीक है, इट्स नो प्रॉब्लम, इट्स परफेक्टली ओके, करेक्ट जैसे मेधा करेक्ट जी भी बैठे हुए यस अभी, वो इट्स फॉर मीटिंग, इट इज फाइन, बट सम पीपल हैव सेंट मी यस दैट वीडियो फॉर फॉर द शो, क्लियरली नॉट एक्सेप्टेबल। ओके, सो वो नीचे बिल्कुल आई लेवल पे होना चाहिए, और रियर कैमरा होना चाहिए, आपका फेस डिस्टॉर्शन नहीं होना चाहिए, एंड लाइटिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट। विदाउट लाइटिंग, सी दीज कैमराज आर सो सेंसिटिव, फोन के कैमरा दे आर वेरी सेंसिटिव, इफ देर इज ए लेसर लाइट द कैमरा विल एडजस्ट यू नो ऑन इट्स ओन, एंड दे विल ट्राई टू शो यू इन ए बेस्ट पॉसिबल वे, बट इन दैट प्रोसेस देर बी लॉट ऑफ ग्रेन्स, लॉट ऑफ नॉइज। सो इफ यू यूज ए गुड लाइटिंग ऑन योर फेस, देर बी नो ग्रेन्स, यू नो द एक्सपोजर विल बी गुड, इन डार्कर एरिया देर बी ग्रेन्स, बट दैट डज नॉट मैटर, इन शेडोज इवन हॉलीवुड मूवीज हैव ग्रेन्स, बट ऑन सब्जेक्ट, सब्जेक्ट आर वेल लिट, सो यू लुक एट द सब्जेक्ट, बैकग्राउंड में अगर डार्क शेडोज में अगर ग्रेन्स है तो फर्क नहीं पड़ता है, मगर आपके चेहरे पे आप लो रूम लाइट यूज कर रहे हैं, जैसे मैं भी अभी, दिस इज लो लाइट, देर लॉट ऑफ ग्रेन्स, ओके, दिस इज नॉट गुड फॉर द वीडियो, फॉर वीडियो देर हैज टू बी गुड लाइट, सो कैमरा ऑन इट्स ओन विल एडजस्ट एंड दैट विल मिनिमाइज द नॉइज। ओके, सो आप घर में बेसिकली द फोकस ऑफ लाइटिंग शुड बी ऑन द सब्जेक्ट, ऑन द सब्जेक्ट, बैकग्राउंड में लाइट हो ना हो, ऑन द सब्जेक्ट, बैकग्राउंड में, एंड जैसे यू आर बैकग्राउंड बैकग्राउंड। बैकग्राउंड अगर लैंप भी है, जैसे मेरे पास लैंप रखी है, ठीक है, हाँ यस, लेट इट बी देयर, नो यूज दैट, कंपोज इट, जैसे मैं अभी अभी इधर आ गया, आई एम यूजिंग अ रूल ऑफ थर्ड, यू नो करेक्ट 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 दिस इज द रूल ऑफ यस थर्ड, अभी मैं ऐसे बैठा हूं, दिस आई शुड नॉट बी सेंडिंग यू, ओके, और आई गो दिस वे, ओके, देन आई एम शोइंग यू बैड, नाउ आई शुड नॉट बी शोइंग माई बैड, इफ समबडी इज शोइंग बैड, नॉट गुड, इट्स अ गुड एलिमेंट टू शो, यस ओके, सो यू शो समथिंग यस बेटर विच टेल्स ए स्टोरी, देर इज ए वॉल, देर इज सम पेंटिंग, यू नो सम इंटरेस्टिंग, सम आर्टी डिवाइस, तो कुछ वो थोड़ा सा परफेक्ट सोचेंगे आप तो वो, एंड कुछ भी आप यूज करो, मे बी ए विंडो, एक वॉल है, एक विंडो है या इधर, यू नो विंडो से लाइट आ रही है इधर, वो लाइट आप यूज कर लो, एक आप टेबल लैंप यूज कर लो, ठीक है, टेबल लैंप कुड बी लाइक रिम लाइट बैकग्राउंड से, सो विच मेक्स ए कॉन्टूर हेलो, विच सेपरेट्स यू फ्रॉम द बैकग्राउंड, ओके, वो करेक्ट बहुत हल्की सी दिखती है, बट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दैट लाइट, और एक लाइट कोई भी आप इधर से यूज कर लो, विच विच कैन बी ए फिल लाइट, यू नो रूम का लाइट हो,
ये सब चीजें आप क्रिएट कर सकते हो विद इन योर लिमिटेड रिसोर्सेस यू हैव, यू नो, दिन में आप यूज करो, यस किसको होता पता? आपने जैसे मैं, अगर दिन है मेरे इस तरफ एक विंडो है, ह्यूज विंडो, दैट लाइट इज कमिंग, एंड व्हेन आई एम मेकिंग अ विंडो आई वीडियो इन डे टाइम ओनली, एंड आई हैव आई एम यूजिंग दैट दैट लाइट, सो नोबडी नोज वेदर वेदर इट्स डे टाइम और नाइट टाइम. द वे आई ट्रीट माई वीडियो, दे विल यस थिंक दैट आई एम यूजिंग लाइट, इट्स ए नाइट टाइम, नोबडी नोज वट इज द टाइम ऑफ द डे. ओके, सो राइट दिस आई कैन यूज. ओके ओके, सो टू लाइट, यू नेचुरल लाइट इज द बेस्ट लाइट, यू गेट द बेस्ट कलर्स, यू नो, इन विंडो लाइट. यू कैन नॉट क्रिएट दीज टंगस्टन लाइट्स एंड ऑल, इट कन्फ्यूज द कैमरा एंड द वाइट बैलेंसिंग एंड एवरीथिंग गोज रॉन्ग, यू नो, इन दोज लाइट, अनलेस यू हैव सिनेमा लाइट्स. क्लियर है? जी क्लियर पक्का हाँ. और Tariq bhai, I have one question. जी See these in the phone, can we make it blur at the background? Is it possible, or it's only you need to have a DSLR camera? नो, यू कैन ब्लर इवन योर इन योर फोन ऑल्सो. देर इज एप्लीकेशन कॉल्ड फिल्मिक प्रो, फिल्मिक प्रो. Filmic Pro. Okay. ओके, Right. सो दैट्स नॉट वेरी एक्सपेंसिव, दैट कॉस्ट अराउंड $30 लाइक दैट, यू नो. आई शो यू, दिस इज हाउ इट लुक्स. फिल्मिक फिल्मिक प्रो, सी दिस प्रो. इट ओके लुक्स लाइक दिस. सो इट हैज गॉट, इफ यू कैन लुक एट दिस, यू नो, इट हैड गॉट ऑल द कंट्रोल्स लाइक द DSLR हैज, यू नो, वाइट बैलेंस, राइट. एपर्चर, शटर स्पीड. यू कैन क्रिएट हैंडल एवरीथिंग. ओके, एंड यू कैन कीप योर ऑलराइट. सब्जेक्ट इन फोकस. ओके, बैकग्राउंड विल गो ब्लर. ओके ऑलराइट. आई एम यूजिंग इन मैनी फाइंडर मैनी बिग. मैनी फिल्म्स आई एम यस यूजिंग दिस टेक्निक. दिस फोन ओनली, ओके बिकॉज द कैमरा एंड द गिम्बल आई यूज इज वेरी हैवी, यू नो, इट्स लाइक 10 kg. आई एम यूजिंग इट, यू नो, 10 kg, एंड एट मैनी प्लेसेस दैट कैन नॉट रीच. सो आई यूज माई फोन फिल्मिक प्रो. इट गिव्स यू एज बहुत यू नो समटाइम वेरी क्लोज टू वॉट DSLR कैन गिव यू, बट दैट डायनेमिक रेंज इज नॉट देयर इन फोन बिकॉज द कैमरा इज सो स्मॉल. यू नो, इट्स ऑल अबाउट वेन यू आर यूजिंग DSLR. DSLR गिव्स यू वेरी गुड डायनेमिक रेंज. सो डायनेमिक रेंज विल बी मिसिंग, बट फॉर अस इट डज नॉट मैटर एक्चुअली. फॉर आर काइंड ऑफ वीडियो, वी आर नॉट मेकिंग यू नो कमर्शियल प्रोडक्ट्स. दिस इज जस्ट जस्ट फॉर आर हॉबी. उसके लिए फोन इज ओके. यू ओके जस्ट इन्वेस्ट इन फिल्मिक प्रो, दैट्स मोर देन एनफ. $1 मीटिंग वाला हंड्रेड मीटिंग डॉलर इज वन टाइम ना. जी, फिफ्टीन वन डॉलर टाइम, इज वन वन टाइम टाइम ना. ना. यस. And Tariq, a second question. जी See, when you have the natural light which is या coming from the window, या do we need to have much powerful at the background or it should be dull compared to the natural light? सी आई टॉक्ड अबाउट थ्री पॉइंट लाइटिंग. ओके, सो Yes, yes, yes. की लाइट इज योर विंडो लाइट. Okay. ओके, सो दैट्स द मोस्ट पावरफुल लाइट. सो यू गॉट योर की लाइट. The more powerful. एनदर लाइट, फिल लाइट इज कैन बी वेरी वेरी नॉर्मल लाइट, यू नो, इवन द लैम्प, वाइट लाइट लैम्प विल बी ओके, बट यू कीप इट एट अ डिस्टेंस. इफ यू कीप इट योर क्लोजर टू योर फेस, देर बी बर्न आउट्स इन योर फेस. एंड वी डोंट वॉन्ट एनदर सेकेंड लाइट, फिल लाइट टू बी स्ट्रॉगर देन द विंडो लाइट. ओके, Okay. इट हैज टू बी जस्ट जस्ट ए फिल लाइट, सो इट डजेंट गो ब्लैक, इट डजेंट बिकम ए स्प्लिट लाइट. वी डोंट हैव टू यूज स्प्लिट लाइट. ओके, Fine. Okay. या Yeah, सो got it. Yes. या सो विंडो लाइट इज द बेस्ट लाइट, एंड यू यूज वन फिल लाइट एंड वन रिम लाइट इफ यू कैन यूज. इफ यू डोंट हैव रिम लाइट, डजेंट मैटर, यू कैन यूज इवन टू लाइट, वन विंडो एंड वन फिल लाइट. एंड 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 बैकग्राउंड यू कैन यूज सम लैम्प और समथिंग इन द बैकग्राउंड. यूज रूल ऑफ थर्ड एंड योर फ्रेम विल लुक फैंटास्टिक. यूज रियर कैमरा. ओके, आई लेवल एंड यू आर गुड टू गो. And Tariq bhai, see this यस kind of lights, the Chinese lights are in the sale. या how to use it? Because sometimes when you keep and seeing it, as you say, the burns are coming. You know, the face burns are coming.
light burns are coming. Is there any way to control this? There are controller in this. You can control the density, but these are basically. But still, it is. These are not meant for a kind of technique. This is basically for the amateur people who want to just fill their face completely. Some people say, why it is darker here? It is not good lighting. This is brighter. This is darker. They don't understand the language of cinema. They want everything to be, especially girls, they want to, right. Young girls, they want to see everything nice, but that is not the creative expression. Okay, so if you want to tell a story like I told you, if you are making an ad for a product, they well lit everything. So this is like you keep just in front of on your face, keep your camera, and there's a slot to fit your camera, right, in these devices. Yeah, correct. Correct. Yeah, you want to fill your complete face, but that's very bad. Mm-hmm. Your face is not flat. Your face is three-dimensional. Right, so you have to create that sense of 3D through lights. So, so that's the idea. This light you can use as a fill light. Keep it at a distance. Mm-hmm. So one light is stronger, which is a window light. This you keep sideways. So there should be this brighter and darker shades. So that will make your face gives you a sense of 3D. That roundness. Mm-hmm. Will be created through lights. Okay. All right. But having said that, we are into music. Okay, our music is supreme. Hamara music agar achha hai and we go wrong, even whatever I have told you, you are not able to do it. Just try to manage rule of third. Even you go in wrong in lighting, no problem. We are here for, we are a musical, group. Our music should be right. Okay. अगर आपका म्यूजिक अच्छा है, अगर वीडियो आपका वीक भी हो गया, it's okay. Okay, so that's the bottom line. But if you can improve even your visual also, that's icing on the cake. Okay. Is that clear? Yeah. Thank you. Yes. How many people are there? I don't know. Are we only 1, 2, 3, 4, 5 people only? No, we are 12 participants. It is showing 12. It is showing 12. हमने माइक किया था और वीडियो म्यूट किया था क्योंकि आपका सुनना है. Okay. It is showing 12 participants. Okay. So should I stop the recording now? Discussion we don't have to share, right? Yeah. Okay, I will stop. Recording is. Yes. ठीक है. बताइए. Is it doable? Is it? I hope it's not very difficult. I have not made it very complicated. We will try it. बहुत बढ़िया बना यार. लेकिन सही था. Very nice. Very nice. Tarik bhai. जी. Tarik bhai. जी. Can we use a green screen and put a video behind? देखिए. Clearly no, because what? आप जब बैकग्राउंड में कुछ वीडियो, एक तो ग्रीन स्क्रीन जो है ना, उसमें ग्रीन स्क्रीन निकालना इज वेरी वेरी टीडियस प्रोसेस. इफ यू आर नॉट एबल टू डू इट प्रॉपरली, एंड आई एम श्योर यू विल नॉट बी एबल टू डू इट, बिकॉज ऑफ प्रोफेशन का काम है. आई डू दैट वर्क, सो आई नो हाउ टीडियस इट इज. इट इज नॉट इजी. अगर आपने ग्रीन स्क्रीन निकाला, आपका कुछ यहाँ से कान थोड़ा सा निकल गया या थोड़ा बाल निकल गया, that looks ugly. Okay, so if you are not able to do it 100%, you should not be doing it. It's better to use a normal environment. Green screen aap tabhi karo jab, unless it is done by a professional, tab tak aap mat karo, because I know what it takes to, like Vinod, last time humne jo show kiya tha Vinod bhai ka, pura green screen mein shoot kiya, and it was a nightmare. I got blood in my eyes to remove the background. Too many nights I spent, because what he was doing, he was unknowingly, people tend to move when they are talking, so he was touching but when he was going behind the shadow, the light was so strong, it was creating a shadow. That shadow, I had to do masking for whatever talking he was doing. Each frame,
and 1 second frame has got 24 frames. So 1 second I am removing 24 frame masking. It is It is very very tedious and scary thing. So let's not get into green screen. Otherwise, if you want to make it look very amateurish, then it's okay. But that looks amateur. You know. तो क्योंकि आप पूरा आप नहीं निकाल सकते अनलेस यू हैव द राइट टूल आई हैव गॉट द राइट सॉफ्टवेयर एंड राइट टूल्स राइट प्रोडक्शन यू नो टूल्स आई हैव विच आई यूज सो अनलेस यू हैव दोस नॉट लेट्स नॉट गेट इनटू ग्रीन स्क्रीन इफ यू हैव अ डीएसएलआर कैमरा यू नो देर आर 18-55 mm लेंसेज ओके 18-200 लेंसेज ट्राई टू कीप योर लेंस ऑन 40 mm और 50 mm दैट विल गिव यू द डिस्टॉर्शन फ्री image of yours okay and okay. Your framing should be the setting should be if you are like if you have a aperture of 2.4 then your shutter speed should be like 60 no 20 frame okay there are framing also high speed frames 24 frame 30 frame, 60 frame, 120 frame, FPS. How many people know about FPS? Frames per second. Mobile mein hai aajkal. You know, 60 frames per second. Yes. Don't touch that. 30-50 frames is there in the mobile. Yeah. So don't touch those framing. Go for 24 frame per second. That's the, you know, cinematic language 24 frame per second is a cinematic 30 frame per second or 60 frame is high speed so that is used only when you are making you know some portion like you are running you want to slow motion so you shoot at 60 frames or 120 frame per second and you use a speed ramp so you can slow down some portions like you know but we are not using anything of this sort in our videos so we don't require that and that makes your file size very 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 big So let's not touch that. Very big. Yeah. So 24 per frame is perfectly okay. Go for that. And shutter speed should be if your framing rate is 24, your shutter speed should be double of it. Okay, so 60. That's the best setting. No need to do anything. Okay, set your ISO and white balance at auto. And you're good to go and set it on 50 mm. This is for DSLR. In cameras, okay. In mobile phone, you don't have to touch anything. Just 24 frame per second, white balance automatic, and try to use 4K. Okay, good. Okay. Thank you, Tariq bhai. So, that's all. And, thank you, Tariq bhai. Volume of information and knowledge. So kind of you. Tariq bhai, थोड़ा रिकॉर्ड शेयर कर देना. हाँ, recording में शेयर करता हूँ. और उसके बाद भी once again I want to reiterate, if you are not able to do it, no problem. You have to focus on what Vineet ji is saying. Okay, the singing should be good. If you can manage anything what I told you. Good enough. Yeah. Otherwise, don't be scared. Okay. Do what you can do. Thank you. All right. Thank you so much. Good night. Thank you. Bye. Thank you. Goodbye. Thank you.